तमाम वो मुलाजिमीन बरतरफ मुलाजिमीन थे जिनको आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहाल किया। ये आज खुशियाँ मना रहे, सेल्फियाँ बना रहे एक दूसरे के साथ। इस वक्त ये पार्लियामेंट हाउस के सामने शाराए दस्तूर पर ये कई 2 हफ्तों से इन्होंने यहाँ पे रेगुलर आते थे। जब इनका केस हुआ, जिस दिन की समाअत होती थी केस की, ये रोजाना आते थे। सामने पार्लियामेंट हाउस के सामने शाराए दस्तूर पर सारे मुलाजिमीन को बहाल कर दिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। आज खुशी का इजहार कर रहे हैं। आ रहे हैं। हाजी साहब, आप बहुत खुश हैं आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले से? खुश हैं आप? बिल्कुल खुश हैं। लोगों के रोज़गार, घर के चूल्हे ठंडे हो गए थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुनी। इन लोगों ने 4 महीने से इतनी आवाज़ारी कर रहे थे। हम शुक्रिया अदा करते हैं। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और उसके बाद हम अदलिया का भी शुक्रिया अदा करते हैं। दोनों ने ह्यूमन राइट्स पर हमें बहाल किया और हमें दोबारा रोज़गार दिया। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। आप कौन से महकमे में थे? मैं यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन से ताल्लुक़ रखता हूँ। कौन से ग्रेड में थे आप? मैं 8 में था। 8 में जी। तो आपको तो टेस्ट इंटरव्यू दिया था, आपके टेस्ट इंटरव्यू हमारे दिए थे, लेकिन अब वो टेस्ट खत्म हो गए। हमने दिया था जिस वक्त हम भर्ती हुए थे, हमारी सारी फॉर्मेलिटी पूरी हुई थी। आप कौन से डिपार्टमेंट से थे? यूटिलिटी स्टोर्स। यूटिलिटी स्टोर्स। वालेकुम अस्सलाम। खैर मुबारक। ठीक है, गवर्नमेंट के भी शुक्रगुजार हैं। आप कौन से डिपार्टमेंट से थे? यूएससी। खुश है सुप्रीम कोर्ट के फैसले? अल्हम्दुलिल्लाह। आज अदलिया ने साबित किया है कि पाकिस्तान की अदलिया आज़ाद है। जिंदाबाद। सब कुछ और क्या उसने किया, बस अल्लाह सलामत रखे उनको। अल्लाह ताला। आप कौन से महकमे में थे? हम स्विगेस में हैं। स्विगेस में हैं। सुप्रीम कोर्ट से हम बहुत खुश हैं। और खासकर ये चीफ जो है ना, जस्टिस उमर अता बंदियाल से सारा गेम उसने बना दिया।
अल्लाह ताला उसे जन्नत में नसीब दे दे। दुनिया में तो अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया है, अल्लाह ताला उसे जन्नत भी नसीब करे। आप कौन से डिपार्टमेंट में थे? यूटिलिटी स्टोर है। यूटिलिटी स्टोर है। यूटिलिटी स्टोर। जी यूटिलिटी। खुश हैं आप? जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, अल्लाह ने हम पे करम किया है। अब दुनिया से भी खुश हैं हम। महकमे सही, आप कौन से डिपार्टमेंट में थे? हेलो भाईजान, आप कौन से डिपार्टमेंट में थे? इंटेलिजेंस ब्यूरो। खुश है सुप्रीम कोर्ट? बिल्कुल खुश हैं, बड़े हम बच्चों समेत खुश हैं। हमारे बच्चे ही दुआएं दे रहे हैं इनको, मध्याल को, सबको दुआएं दे रहे हैं। इंशाल्लाह अब हमारे घरों में खुशी हो गई है, खुशी हो गई है। बड़े मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं हमारे घरों में, दुआएं दे रहे हैं। इंशाल्लाह हम पाकिस्तान को जिंदा और बाल बुलंद रखेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। भाईजान, आप कौन से डिपार्टमेंट में थे? सर जी मैं SNGPL में। SNGPL में? सर तो खुश है सुप्रीम कोर्ट? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। जो भी अच्छा हो। आप कौन से डिपार्टमेंट से? SNGPL सुई गैस। खुश है सुप्रीम कोर्ट? बिल्कुल खुश है। चौधरी का फोन आया है। मैं बना रहे हैं साइड वहाँ खड़े वहाँ से बना रहे हैं। पीछे बना रहे भाई पीछे थोड़ा आगे हो जाए, चले बैठो।